इसमें आपने एक जगह इसको फिक्स कर दिया तो जब भी हिट होगा तो ये ऑटोमेटिक काम करके हो गया जो गया। तो आपको नहीं पता लगा हाथ में आपको नहीं पता कि पीछे करने की किस सकते हैं। तो ये जैसे ही हिट करेगा ना इसको, ये शाफ्ट को इसको हिट करेगी टोटल जैसे क्योंकि वो टक्का नहीं चलता है। ये HLC है जिसमें कल्टीवेटर भी रखा है आपके, उसके जो आपका फ्रंट बेल्ट वगैरह देखो आगे पालन करते हैं ना पैरों में, ये सब इसी से फ्रंट बेल्ट शावल वगैरह जो भी आपको चलाना है सब